नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल रोहित क्रिएशन। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा कि आप किस तरह से एलईडी बल्ब की टिकलियों को बाहर निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होती है। आप इस पेचकस इस पेचकस से या कोई भी नुकीली चीज़ हो, कोई भी लंबी पतली चीज़ हो, उससे निकाल सकते हैं बहुत ईजिली। ठीक है, उसकी पहले भी मैंने वीडियो बनाई हुई, मगर कुछ लोगों ने कमेंट करा है किस तरह से टिकली को निकालते हैं, तो उसके ऊपर आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं इस पेचकस की मदद से ही टिकली बाहर निकाल दूंगा और आपको एक प्लास या कोई भी भारी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब स्टार्ट करते हैं। जैसे आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर ये डिफ्यूज़र लगे हुए हैं। अगर आपको डिफ्यूज़र किस तरह से निकालते हैं, कुछ डिफ्यूज़र ऐसे होते हैं जो जल्दी से नहीं निकल पाते, तो उन्हें किस तरह से निकालते हैं उसकी भी अगर आपको चाहिए तो मैं वीडियो बना दूँगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ठीक है, तो जैसे इसके अंदर डिफ्यूज़र है तो बहुत ईजिली निकल जाते हैं, ये भी बहुत ईजिली ये निकल जाएगा क्योंकि ये पहले मैंने खोल रखे हैं, मतलब ये ईजिली खुल जाते हैं, मतलब बहुत आसानी से खुल जाते हैं। तो जैसे सरकारी बल्ब है, उजाला सरकारी है, ये भी उजाला सरकारी बल्ब है, इनके डिफ्यूज़र बहुत आसानी से नू ही निकल जाता है। बस नू ही आप नहीं करोगे टक देसी बाहर हो जाएंगे, तो इसलिए बाहर निकल गए। अब जैसे इसको हमें खोलना है तो हम किस तरह से टिकली को बाहर निकालेंगे, तो इस तरह से हमें V22 हटानी पड़ेगी। पहले इसको इस तरह से हटा दे दिया और इनके जो तार है इसमें ऐसे लगे रहने देते हैं। फ़िलहाल मैं आपको टिकली निकालनी दिखा रहा हूँ। आप इस पेचकस को इस तरह से इसके अंदर डालें, यहाँ अटक गया जैसे, और इसके ऊपर हमें हल्का सा ये देखो इस तरह से मारनी होती है, टिकली बाहर आ जाती है। ठीक है, और आप देख सकते हैं पेचकस की मदद से खुल गया। और इसको देखो आप, अगर आपसे V22 ना निकले, अगर आपसे V22 हाथ से ना निकले तो आप पंचिंग मशीन का भी यूज़ कर सकते हैं V22 निकालने के लिए। अब मैं इसको निकाल लेता हूँ, इस टाइम तो मुझसे भी नहीं निकल रही। हाँ चलो, मैं प्लास का यूज़ कर लेता हूँ, प्लास से निकाल लेता हूँ। प्लास से पकड़ा और इस तरह से खींच, ये आ गई बाहर। इसके मैं तार काट देता हूँ, मुझे अभी नहीं चाहिए। तो ये पहले ही मेरी रिपेयरिंग करी हुई लाइटें हैं दोनों। मैं आपको बस टिकली किस तरह से निकालते हैं इसमें प्रोसेस दिखा रहा हूँ। इसके अंदर हम ये डालते हैं, प्लास हमने पेचकस डाला, अब ये देखिए फिक्स आ गया। और इसके अंदर हमें 2-3 प्लास मारने होंगे, ये टिकली बाहर आ जाएगी। ये एक बार में ही आ गई, कुछ एक बार में आ जाती है, कुछ में आपको बजानी पड़ेंगी जगह बदल बदल के आपको इस तरह से इसके अंदर लगा के और पेचकस लगाना पड़ेगा और आपको मारना पड़ेगा। ठीक है, इस तरह से आपकी टिकली बाहर आ जाएगी बहुत ईजिली और आपको एलईडी का भी कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक है सर दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको कुछ और भी पूछना है, कुछ और भी चीज़ की वीडियो बनानी एलईडी के बल्ब से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। ओके दोस्तों, बाय बाय।